आज के वीडियो में जानेंगे मांस खाने वाले जानवर यानी मांसाहारी जानवरों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलिए शुरू करते हैं। HYENA हाइना। हाइना मतलब लकड़बग्घा। DOG डॉग। डॉग मतलब कुत्ता। LION लायन। लायन मतलब शेर। CHEETAH चीता। चीता मतलब चीता। CROCODILE क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल मतलब मगरमच्छ। TIGER टाइगर। टाइगर मतलब बाघ। WOLF वुल्फ। वुल्फ मतलब भेड़िया। LEOPARD लिपर्ड। लिपर्ड मतलब तेंदुआ। FOX फॉक्स। फॉक्स मतलब लोमड़ी। JACKAL जैकल। जैकल मतलब सियार। ANACONDA एनाकोंडा। एनाकोंडा मतलब एनाकोंडा। COUGAR कौगर। कौगर मतलब कौगर। WOLVERINE वुल्वरिन। वुल्वरिन मतलब वुल्वरिन। BEAR बियर। बियर मतलब भालू। OTTER ओट्टर। ओट्टर मतलब ऊदबिलाव। MONGOOSE मंगूज। मंगूज मतलब नेवला। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और घंटी के बटन को दबा दें। शुक्रिया।